हेलो फ्रेंड, टेक्निकल सेवेरा में आपका स्वागत है। ये है 4 इंच का वूफर स्पीकर दोस्तों, 4 इंच का है। इसके अंदर जो कॉइल लगा हुआ है 8 इंच का कॉइल है। ये आगा इसका कॉइल, जो कॉइल मैग्नेट पूरा साफ कर लिया है दोस्तों को ने। ये देखो कॉइल एकदम फ्री है। और ये स्पार्टर उसका थोड़ा कट करना पड़ा। और ये उसका पर्दा यानी पेपर दोस्तों।